हमारे देश के सभी वैज्ञानिक को मेरा सलाम है भाई। आप लोगों ने कितने अच्छे अच्छे काम किए। आप लोगों ने दूध का पाउडर बना दिया, कॉफी का पाउडर बना दिया और तो और सूप का भी पाउडर बना दिया। अब आप लोगों से एक विनम्र विनती है कि दारू का पाउडर और बना दो। हाँ, लाने ले जाने में घनी दिक्कत आवे। सवेरे भी मारो 180 रुपया को क्वार्टर जेब में ढूंढ गयो। भगवान से घनी तकलीफ होवे जैसे तैसे तो हम पैसा को जुगाड़ करा के गेहूं बेचा घर में से कहीं कोई से उधार लेवा और ऐसा नुकसान हमसे दया करो। हम सब बेवड़ा संघ को तुम्हारे पूरा सपोर्ट है। हाँ, यह बात हुई सके तो हम दिल्ली तक लेके जाएंगे, लेकिन हम दारू को पाउडर जरूर बनाएंगे।